एक नंबर। वाह, पानी की लहरें सूरज की लाइट के साथ। मैंने पहले वीडियो बनाई थी, मैं दोबारा बना रहा हूँ। ब्यूटीफुल, क्या लहरें हैं, दिख रहा है ना लहरें। गर्मी में नहाने का कितना मस्त चीज़ है। और गर्मी में नहाने का बहुत अच्छी जगह है। वाह, और ये पानी पे लहरें चलती हुई, ओहो ब्यूटीफुल। देखो देखो कितनी अच्छी लहरें, वाह क्या कलर, वाह ब्यूटीफुल। जैसे होता है ना अजगर सांप, उस पे लहरें बन जाती हैं, वैसी हैं।